मैं एक ही रूम कूल कर पाऊंगा। अगर मुझे 16 पे सेट करके भी पसीना आता है तो मुझे ब्लेम मत करो, आप खाली सर्विस करवा दो। मैं एसी एयर फिल्टर हूँ, वीक एयर फ्लो का कारण मैं ही हूँ। ये जमी हुई धूल ठंडक चुरा रही है, इसलिए महीने में एक बार धो लो, वरना आपको ही सफर करना है। मैं आउटडोर कंडेंसर हूँ, गर्म हवा निकलता हूँ ताकि तुम आराम से सो सको। ऐसी रिपेयर करवाने के लिए संपर्क करें महादेव सी फ्रिज रिपेयरिंग सेंटर, मोबाइल नंबर 9306882263।